हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। आज की वीडियो में हमारे पास एक लैपटॉप है, डेल का इंस्पायरन 17 इंच 3737 इसका नंबर है, मॉडल नंबर। इसको आज हम खोलेंगे क्योंकि इसका जो चार्जिंग पोर्ट है वो ख़राब हो गया है और ये चार्जिंग नहीं कर रहा। तो इसको खोल के हम खुद ही इसको रिपेयर करेंगे और इसमें मैं आपको बताता जाऊंगा इसको खोलना कैसे है और रिपेयर कैसे करना है और आखिर में इसको वापस बंद कैसे करना है। ठीक है, तो वीडियो के साथ लगे रहें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, ये रहा इसका चार्जिंग पोर्ट। बस यार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा प्लीज़ यार, सपोर्ट की ज़रूरत है। तो अभी पहले इसकी हम बैटरी निकालेंगे। ठीक है, अभी जो पूरा लैपटॉप है ना उसको खोलने से पहले इसका एक हिस्सा एक और खोलेंगे जिसमें हमारा रैम लगा हुआ है और हार्ड डिस्क। उससे हम रैम और हार्ड डिस्क नहीं, रैम अगर नहीं निकालना चाहते भी ठीक है, लेकिन हार्ड डिस्क पहले हम निकाल लेंगे इससे, ये यहाँ से। ठीक है, ये रहे, इसमें हमारा हार्ड डिस्क लगा हुआ है और एक रैम। तो पहले हम इनको निकालेंगे। ठीक है, तो ये रहा हमारा हार्ड डिस्क। मैंने इसके सारे नट्स खोल दिए हैं पहले ही, इसको निकाल देते हैं। ठीक है, ये रहा हमारा हार्ड डिस्क। यार एक बात है वीडियो में जो है ना कि मैं एक विलेज में रहता हूँ, एक गांव में रहता हूँ। तो यहाँ पे ना कुछ परिंदों की आवाज़ें हो सकता है ना मेरे आवाज़ के साथ साथ आपको भी सुनाई दे, क्योंकि घर में यार पेड़ लगे हुए हैं तो परिंदे काफ़ी आते रहते हैं। ठीक है तो चलें अब हम इसकी ना कीबोर्ड निकालते हैं यहाँ से, इन जगहों से। ठीक है, ये इसके क्लिप्स लगे होते हैं यहाँ पे, ये देखें कैसे अंदर चला गया। अंदर जाते ही आप कीबोर्ड को ऊपर कर देते हैं, इस तरह आपका कीबोर्ड पूरा निकल जाएगा। और फिर कीबोर्ड के नीचे जो है ना कुछ नट्स लगे हैं, फिर उनको खोल के उसके बाद हम पूरे लैपटॉप को खोलेंगे। ठीक है, तो चलें अब इसको हम खोलते हैं। इसके नीचे आपका ग्रिप लगा हुआ है, ये देखें। पहले आप ये ग्रिप निकालेंगे, क्लिप के साथ है, इसका ऊपर हिस्सा ऊपर कर देंगे आप, ये वाला, तो ये निकल जाएगा। ठीक है, अभी यहाँ पे आप देखें कितने नट लगे हैं। ये सारे नट आपने पहले खोलने हैं, उसके बाद आप पूरे लैपटॉप को ओपन करेंगे। तो चलें अब ये सारे नट्स खोलते हैं एक एक करके। ठीक है क्या? अभी यहाँ पे आपको ना एक ब्लू ग्रिप नज़र आ रहा है, ये वाला, इसको निकालना है आपने। ये कीबोर्ड का है। ठीक है, जो टच पैड है ना, नहीं कीबोर्ड नहीं, हाँ, टच पैड है, टच पैड। और ये हमारा पावर वाला है, बटन के साथ कनेक्ट होता है, जो कि आप जब भी लैपटॉप को पावर अप करते हैं। ठीक है, अभी पूरा लैपटॉप खोल गया है। इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है ना कीबोर्ड के साथ, वही हम निकालेंगे। वो भी खुला हुआ है, अब उसको बस हमें ऊपर करना है। ठीक है, ये रहा इस तरह। और इससे ना पहले आपने पीछे से चेक करने होंगे कि वो बैटरी का जो साइड है ना, जहाँ पे बैटरी लगी होती है, वहाँ पे ना दो तीन क्लिप्स इसमें लगे थे जो इसको ऊपर आने से रोक रहे थे, तो वो भी आप देख लेना। ठीक है, तो अभी चलते हैं हम अपने असल मसले की तरफ, जो कि है चार्जिंग पोर्ट हमारा। ठीक है, उसको हम निकालते हैं। ये साइड में लगा हुआ है, ये नट्स मैं खोल रहा हूँ। ठीक है,
ये नट्स मैंने खोल लिया। ये अब स्क्रीन को इस तरह ऊपर कर देते हैं, फिर इसको पीछे कर देंगे, ये इस तरह ऊपर चला जाएगा। ठीक है, अच्छा ट्रिक है ना। ये रहा हमारा चार्जिंग पोर्ट। इसको पहले निकाल देते हैं पूरी जगह से, फिर इसको हम देखते हैं क्या मसला है इसके साथ। चूहे निकल जा, वो क्या कहते हैं, खुल जा सिम सिम, यहाँ पे हम कहते हैं निकल जा सिम सिम। तो इसके ना कुछ जो तार है ना, जो इसमें सोल्डर की हुई हैं, वो सोल्डरिंग की जगह से ना निकले हुए हैं दो तार। ये एक ये रहा जो आपने देखा, ठीक है। तो पहले ये वाला हिस्सा निकाल देते हैं। ये जो है ना, आपका जो लैपटॉप है ना स्लीप पे जाता है, इनकी वजह से जाता है, ठीक है। ये जैसे ही आप लिड अप या स्क्रीन जिसको कहते हैं वो नीचे कर देते हैं, तो हाइबरनेट पे आप रखते हैं तो हाइबरनेट जाता है, हाइबरनेट में जाता है, स्लीप पे जाता है, या स्क्रीन को टर्न ऑफ नहीं होने देता। जब भी सेटिंग्स आप रखते हैं तो ये वाला ही जो डिवाइस था ना निकाल दिया, वही सारा काम करता है, ठीक है। ये रहा हमारा चार्जिंग पोर्ट पूरा, ये इस तरह था कुछ। तो अभी इसको ना हम क्या करते हैं, फिर से सोल्डर करते हैं, ठीक है। इसका जो पूरा डायग्राम है ना, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन सी वायर कौन सी साइड पे लगेगी, ठीक है। ये रहा, चलें फिर सोल्डरिंग शुरू कर देते हैं। ये रही हमारी सोल्डरिंग, ठीक है। तो ये हमारी सोल्डरिंग भी तकरीबन हो गई है। ये लास्ट वाला है, ये भी हो गया। और अभी मैं इसका ना आपको थोड़ा अच्छा वाला अच्छे एंगल से मतलब कैमरा में दिखा देता हूँ। ये रहा। अभी इसको ना मैं ग्लू लगाऊंगा ताकि ये मज़बूत रहे, ठीक है। ये कुछ इस तरह, कुछ इस तरह। यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। आपके सपोर्ट की ज़रूरत है ताकि हमारा थोड़ा चैनल जो है ना वो ग्रो करे। ठीक हो गया, ये रहा हमारा चार्जिंग पोर्ट। अभी इसको हम वापस लगा देते हैं, फिर मैं आपको आखिर में इसकी चार्जिंग भी दिखाऊंगा, ये चार्जिंग करता भी है या नहीं, सेविंग करता भी है या नहीं, कुछ इस तरह। मतलब ना वो 3 इडियट्स में है ना डेमो, मैं आपको डेमो भी दिखाऊंगा। ठीक है, और सुनाए आप लोग, ठीक है। बिल्कुल, ज़िंदगी कैसे जा रही है? अपनी ज़िंदगी तो स्ट्रगल चल रही है, स्ट्रगल। आप क्या करें यार, हेल्प करें, चैनल को ऊपर लेके जाएं, वीडियोस को लाइक करते जाएं, और सब्सक्राइब तो यार बोला करते ही जाएं। बस कुछ भी हो सब्सक्राइब कर दें यार, कुछ भी हो प्लीज़। सही है ना। फिर इंशाल्लाह अपना चैनल ग्रो करें तो फिर गांव से ना सिटी शिफ्ट होने का भी रहता है, तो क्वालिटी और बेहतर बनाऊंगा मैं वीडियोस की भी वगैरह वगैरह, क्योंकि सेटअप भी नहीं है यहाँ पे ना। गांव में रहते हैं मिसाल के तौर पे, गांव में भी अच्छा घर है लेकिन वो सहूलतें वो नहीं है जो सिटी में मिलती हैं। एक तो लाइट का इशू भी होता है यहाँ पे, क्या करें अब यार, रहना पड़ता है। तो चलें इसकी बैटरी लगा देते हैं हम इधर ही बंद किए बगैर, और चार्जिंग चेक करते हैं करती भी है या नहीं। ठीक है, आपको मैं डेमो दिखाता हूँ, डेमो। राजू चटनी ला चटनी, डेमो दिखाने के लिए। नहीं, ये वो वाला डेमो नहीं है, ये रही हमारी चटनी। और ये रहा हमारे हमारे डेमो की शुरुआत, और ये रहा हमारा डेमो। देख रहे हैं चार्जिंग हो रही है।
ऑपरेशन सक्सेसफुल, ऑपरेशन सक्सेसफुल, ऑपरेशन सक्सेसफुल। गुड हो गया ना, गुड हो गया यार। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू। ये अपनी जगह पे चला गया। ठीक हो गया। अभी इसके हम नट्स लगाते हैं। ठीक है, ये नट्स मैंने लगा दिए हैं, वो भी जादू की है जो आपको दिखाई नहीं। सही हो गया। ये अपनी जगह पे भी आ गई। अभी हम लगाते हैं हार्ड डिस्क। ठीक है।